हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मेरा नाम है राजवीर। मैं स्वागत करता हूँ एक और नए फ्रेश वीडियो में। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करना फिर ना भूलें, ताकि मैं जब भी नई कोई वीडियो लाऊं तो आप उसे सबसे पहले देख सकें। बात करते हैं आज की वीडियो की, जो होने वाली है KTM Duke 200 BS4 और BS6 वर्जन के डिफरेंसेस के बारे में। इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि BS4 के मुकाबले BS6 वर्जन में आपको क्या क्या बेहतर देखने को मिल जाता है और क्या चीज़ जो है BS6 के मुकाबले BS4 में बेहतर थी। साथ ही ये भी देखेंगे कि इस BS6 वर्जन में आपको क्या चीज़ नया देखने को मिल जाता है। ऑस्ट्रियाई बाइक निर्माता KTM ने सबसे पहले 2012 में KTM Duke 200 को भारतीय बाजार में लॉन्च किया। मोटरसाइकिल 2012 से अपनी शुरुआती डिज़ाइन के साथ अब तक इस मार्केट में बनी रही, पर इस साल जनवरी में ड्यूक 200 को अपडेट किया गया और इसे एक व्यापक बदलाव के साथ जोड़ा। उस मामले में हम देखते हैं कि पुराने और नए बाइक में बीच क्या अंतर है। KTM ने 8 साल तक पुराने डिजाइन को बरकरार रखा। हालांकि शुरुआती दिनों में ये डिजाइन काफी अट्रैक्टिव लगता था, पर समय के साथ ये ओल्ड फैशनेबल होने लगा। इसे ध्यान में रखते हुए KTM ने इसे ड्यूक 250 की तरह ही डिजाइन किया और थोड़े बहुत चेंजेस के बाद इसे मार्केट में फिर से BS6 वर्जन के साथ उतारा, जो दिखने में पहले से और भी एग्रेसिव और शार्पर हो गई है। डिज़ाइन को और निखारने के लिए इसमें स्नेजी ग्राफिक के साथ ऑरेंज एंड वाइट सब फ्रेम के साथ डिज़ाइन किया गया। ड्यूक 200 में बदलाव आँख से मिलने से परे है। इसे हार्डवेयर के संदर्भ में रिजर्व किया गया है और सबसे बड़ा चेंज इसमें नई स्प्लिट टाइप स्टील ट्रायल फ्रेम के रूप में आता है, जो पिछले बाइक के चेसिस के मुकाबले काफी डिफरेंट और बेहतर है। नई डिजाइन राइडिंग क्वालिटी को और बढ़ाती है और साथ ही डायरेक्शन चेंज करने के टाइम राइडर को और रिफ्रेश फील कराती है। सस्पेंशन की बात करें तो पिछले बाइक के मुकाबले इसमें अपसाइड डाउन फोक सस्पेंशन डाला गया है, जो ट्रेवल के टाइम राइडिंग क्वालिटी को और बढ़ाती है। ये जो सस्पेंशन है इसमें पहले के मुकाबले 2 mm की वृद्धि की गई है, जिससे आप पहाड़ों पर भी टूरिंग के लिए आसानी से टूरिंग कर सकते हैं। नई बाइक के डिजाइन को देखते हुए इसके डायमेंशन में कुछ माइनर चेंजेस किए गए हैं। पिछले ड्यूक के मुकाबले इसकी सीट ऊंचाई 5 मिलीमीटर बढ़ गई है और इसकी ग्राउंड क्लियरेंस 20 मिलीमीटर कम किया गया है। बाइक के ब्रेकिंग में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलता है, जो बॉश का नया डुअल चैनल ABS के साथ आता है और ये ब्रेकिंग के लिए पहले से और भी ज्यादा सुरक्षित माना जाता है। दिलचस्प बात यह है कि पुराने वर्जन के मुकाबले इसमें आपको 13.5 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है, जिसके कारण आपको लंबी रेंज तक बाइक चलाने में आसानी रहेगी। अब बात करते हैं इसके इंजन की। नए ड्यूक 200 में पावर फिगर पुरानी बाइक की ही तरह सेम रखी गई है, जिसमें आपको 199.5 सीसी का सिंगल सिलेंडर लिक्विड कूल इंजन है, लेकिन BS6 के मुकाबले कुछ मामूली बदलाव के साथ देखने को मिलता है। नए ड्यूक में आपको 25.1 bhp की पावर देखने को मिलता है, जो 19.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है। इसके बावजूद KTM ने अपने पिछले वर्जन के मुकाबले इस बाइक की पावर फिगर और टॉर्क को सेम रखा है। हालांकि इसके परफॉर्मेंस में कुछ बदलाव देखने को मिल सकता है, क्योंकि पिछले बाइक के मुकाबले